हम अपनी जिंदगी इस तरह गुजार रहे हैं जैसे मरना ही नहीं है। हमारे टाइम टेबल में सब कुछ है, मगर ऐसा कोई प्लान नहीं है कि बीच में अगर मर गया तो कब्र कैसी होगी। मुस्तकबिल के 5 साल का प्लान है, 10 साल का प्लान है, अरे मरने का प्लान है कि नहीं? और फिर जिस कब्र में जाना है वो कब्र रोशन होगी कि नहीं? प्लीज समझो इस बात को। कब्र में कोई तिजोरी नहीं है, कफन में कोई जेब नहीं है, ये सब इधर रह जाएगा। मैं अकेला जाऊंगा और मेरे आमाल साथ जाएंगे। 5, 10, 15 दिन की सफर के लिए सब तैयारियां हैं। एक ऐसा भी सफर करना है मुझे और आपने जो 5, 10, 15 दिन का नहीं है। अच्छा, इस सफर में तो दोस्त, रिश्तेदार, फैमिलीज, बहुत सारे लोग शामिल हो सकते हैं। अगर दूसरे मुल्क में पहुंच के पैसे खत्म हो गए तो फोन करके मंगवा सकते हैं। मगर मैं जिस सफर की बात कर रहा हूँ, अकाउंट क्लोज हो जाएगा, खाली हाथ जाना है। मगर इस सफर की कौन तैयारी कर रहा है?